जनाब, इस वक्त कराची में भी बड़ी कड़ाके की सर्दी पड़ रही है। तकरीबन 7 डिग्री है, फील लाइक 6 डिग्री। जब कराची में हाल है तो ज़रा सोचें कि पाकिस्तान के नॉर्दर्न इलाकों में क्या हाल होगा। इस वक्त कराची के अलावा जो मुख्तलिफ़ शहर हैं पाकिस्तान के, वहाँ पर भी सर्दी एक्सपीरियंस की जा रही है। बहुत ही डिज़ास्ट्रस विंटर जो है 2026 में पाकिस्तान में आया है। और इस वक्त नॉर्दर्न इलाकों में, जिनमें नथिया गली शामिल है, मरी है, मालाकंड है, मालम जब्बा है, सवात है, मुज़फ़्फ़राबाद है। मुज़फ़्फ़राबाद में 4 साल के बाद बर्फ़बारी हुई है। तो इस वक्त नॉर्दर्न इलाके के कुछ मनाजिर एक्सक्लूसिवली मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ ऑन बैम टीवी। आप लोग देखें, जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि अब की बार जो सर्दी का जो प्रेशर है वो कितना ज़्यादा है। तो इसी तरह से जो है पाकिस्तान इस वक्त ग्लोबल वार्मिंग के तौर पर जो है रैपिडली जो तब्दीली आ रही है क्लाइमेट में, उसका एक बहुत बड़ा विक्टिम बना हुआ है हमारा मुल्क। और पाकिस्तानीज़ जो हैं वो अनएक्सपेक्टेड किस्म का वेदर देख रहे हैं। तो आप लोगों के लिए एक्सक्लूसिवली कुछ मनाजिर पाकिस्तान के नॉर्दर्न इलाकों के, जहाँ पर किस कदर हाई लेवल की बर्फ़बारी हो रही है, सर्दी पड़ रही है, देखिए। तो मेरी बात की समझ नहीं आ रही मेरे ख्याल में। उर्दू से बात कर रहा हूँ, नहीं तो मेरे पास दूसरा तरीका है ये गाड़ियाँ यहाँ से निकलवा। دا یو فوټو رسوي د موسم شروع ده. वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये गाड़ी तकरीबन सुबह से फंसा हुआ है। 15 को हम कॉल करते करते तकरीबन कोई 150 से ऊपर कार्य की आवाज़ 10 मिनट के बाद यही बोलते हैं गाड़ी आ रही है, ये नहीं आ रही है। ये रोड जो है ना ब्लॉक है, ये सामने MIT रोड है, ये आप देख सकते हो। और यकीन करें अल्लाह पे कि बहुत बुरी हालात है। इससे ये 3 गाड़ी इधर फंसी हुई है, इससे आगे भी कई गाड़ी फंसी हुई है। तो मैंने कई मैकमोल से रब्ता किया तो बोले अभी आ रहे अभी आ रहे। ये देखो, आप इस वक्त देख सकते हो इसको। तो ये वीडियो मेरी जो है ना आवाम तक पहुँचाए, अब बाब अख्तियार तक पहुँचाए। ये देख ले सर, ये लोग रात के इस वक्त अंधेरे में लगे हुए कोशिश कर रहे हैं अपनी गाड़ी निकालने के लिए। तो गाड़ी जो है ना निकल नहीं रहे, सुबह से फंसे हुए। ये देखें जी, इस वक्त नथिया गली के अंदर तूफान जो है बर्फ का वो आ गया हुआ है। ये आप देख सकते हैं, बुरी हालत हो गई है यहाँ पे। हत्ते निगाह बिल्कुल खत्म हो गई है। ये आप देखें, बर्फ का तूफान जो है
सांस नहीं ली जा रही यहाँ पे।